नमस्कार दोस्तों, भानु स्वास्थ्य केंद्र में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आगे सर्दियों का मौसम है दोस्तों, एक ऐसी औषधि मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों जो आज तक शायद किसी ने प्रयोग नहीं की है। दोस्तों अमेरिका की ये सबसे बढ़िया खांसी की दवाई या हर्बल चीज़ बन जाती है, हर्बल शरबत बोलते हैं इसको। वो चीज़ है क्या? और अमेरिका वाले जो असाध्य खांसी जो ना ठीक हो रही हो किसी भी दवाई से, दोस्तों वो इस चीज़ को ज़रूर प्रयोग करें। जिसकी खांसी या दमा वगैरह है, इस चीज़ को ज़रूर अपनाएं और उसकी खांसी जो है दोस्तों बिल्कुल जड़ से चली जाएगी। और जो मैं अभी आपको बताऊंगा वो चीज़ है क्या, किसका आपने शरबत बनाना है, कैसे बनाना है। दोस्तों आप ऐसा करें, कच्चे फल लें, एक केले के कच्चे फल लाना है, पक्के फल लें और पक्के फल उसका बाहर का छिलका निकाल दीजिए। और जैसे छिलका निकाल दिया और निकालने के बाद उसके आप टुकड़े टुकड़े कर दीजिए। मतलब उसके जैसे जितना आदमी यानी कि 2-3 इंच के उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। और दोस्तों उसको पानी में खूब बॉयल कीजिए, इतना बॉयल कीजिए कि जैसे आपको पता लग रहा है कि हाँ केले पक गए। और पकने के बाद जो दोस्तों जो पानी होता है उसको आप निथार लीजिए। और निथारने के बाद जो आपके केले का गुदा होता है वो तो बीच में ही है, लेकिन पानी निकालना है, वो केला बाहर ना जाए। और उसको दोस्तों आपने बाद में मैश करना है। वो ढीला तो हो जाएगा, पानी में उबल कर वो बिल्कुल नम पड़ जाता है, नरम हो जाता है। और उस चीज़ को आपने डेली 3-4 बार वो जैसे इसके 5-6 चम्मच ज़रूर लेना है, दिन में 3 बार आप ले सकते हैं। और ये दोस्तों ये है केले का शरबत। और अमेरिका की ये सबसे खांसी की मतलब एक हर्बल औषधि इसको माना जाता है और वो लोग इसको ज़रूर प्रयोग करते हैं। वैसे अगर खांसी या निमोनिया में अगर आप ऐसे केला खाते हैं दोस्तों तो वो समस्या ज़्यादा बढ़ जाती है और छाती जो जाम हो जाती है। तो दोस्तों लेकिन ये जो केले का पके केले का फल उबाल करके आप उसको किसी मरीज को देते हैं या खुद करते हैं तो दोस्तों आपकी खांसी जो है वो सदा के लिए या जब भी होगी तो इसको अगर दवाइयों से नहीं जाती है तो उस प्रयोग को ज़रूर करें। ये केले का शरबत ज़रूर बना के देखिए, प्रयोग करके देखिए, क्योंकि ये वर्णित है चीज़। जो अमेरिका यूएस वाले हैं या यूएसए वाले लोग हैं वो ऐसी आजकल जो अंग्रेज़ी दवाई है, दूसरी किसी भी प्रकार की दवाइयाँ हैं, उनको लेने की निस्बत जो है वो हर्बल के ऊपर ज़्यादा चले हैं। और दोस्तों इस प्रयोग को आप ज़रूर करें। दोस्तों मैं अमेरिका की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे मेरे लोग वहाँ भी सब्सक्राइबर हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो मेरा वीडियो देखते हैं। मेरे यार दोस्त भी हैं जो मुझे फ़ोन करते रहते हैं और पूछते रहते हैं कि भाई जी इस बीमारी के लिए हमने क्या करें या इसको कैसे ठीक करना है। नमस्कार दोस्तों, भानु स्वास्थ्य केंद्र में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों आगे सर्दियों का मौसम है दोस्तों, एक ऐसी औषधि मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों जो आज तक शायद किसी ने प्रयोग नहीं की है। दोस्तों अमेरिका की ये सबसे बढ़िया खांसी की दवाई या हर्बल चीज़ बन जाती है, हर्बल शरबत बोलते हैं इसको। वो चीज़ है क्या? और अमेरिका वाले जो असाध्य खांसी जो ना ठीक हो रही हो किसी भी दवाई से, दोस्तों वो इस चीज़ को ज़रूर प्रयोग करें। जिसकी खांसी या दमा वगैरह है, इस चीज़ को ज़रूर अपनाएं और उसकी खांसी जो है दोस्तों बिल्कुल जड़ से चली जाएगी। और जो मैं अभी आपको बताऊंगा वो चीज़ है क्या, किसका आपने शरबत बनाना है, कैसे बनाना है। दोस्तों आप ऐसा करें, कच्चे फल लें,